أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كبرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان الرجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين صدق الله سورة سورۃ التکبیر بھی دوسری گزشتہ سورتوں کی طرح مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی ہے. تکبیر کے معنی لپیٹنے کے ہیں. چونکہ اس میں ذکر آیا ہے کہ قیامت کے قریب سورج کو لپیٹ دیا جائے گا, اس لیے اس سورت کا نام سورۃ التکبیر ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کی ابتدائی آیتوں میں قیامت سے پہلے پیش آنے والے کچھ احوال کا ذکر کیا ہے, اور قیامت قائم ہو جانے کے بعد پیش آنے والی کچھ کیفیات بیان فرمائی ہیں. اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام کا تعارف کرایا ہے, اور پھر قرآن کریم کی سچی کتاب ہونے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مجنون نہ ہونے کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ نے اس قرآن سے فائدہ اٹھانے کی طرف لوگوں کو دعوت دی ہے اور بلایا ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں کہ جب سورج لپیٹ دیا جائے گا, اور جس وقت ستارے گرنے لگیں گے, اور جب پہاڑ چلنے لگیں گے, جب 10 مہینے کی گابن اونٹنی چھوڑ دی جائے گی, اور جب تمام چرند پرند اور حیوانات کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا, اور جب دریا بھڑکائے جائیں گے, اور جس وقت انسانوں کے اندر روح ڈالی جائے گی, اور جب زندہ دفن کی ہوئی اور لڑکیوں کو پوچھا جائے گا کہ وہ کس گناہ میں قتل کی گئی ہے, 6 نشانیاں قیامت سے پہلے کی اللہ تبارک و تعالیٰ شانہ نے بیان فرمائی. پہلی نشانی یہ ہے کہ سورج لپیٹ دیا جائے گا, جیسے کپڑے لپیٹ دیے جاتے ہیں یا جیسے امامہ لپیٹا جاتا ہے. امامے کے لپیٹنے کو ایک کے اوپر ایک پھیرا باندھنے کو تکبیر کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب سورج لپیٹ دیا جائے گا, یعنی ایک کے اوپر ایک رکھ دیا جائے گا, اور ستارے ٹوٹ پڑیں گے, کوئی ستارہ اپنی جگہ پر قائم نہیں رہے گا. قیامت سے پہلے جب اللہ رب العزت اسرافیل کو حکم دیں گے کہ وہ سور پھونکیں, تو حدیث شریف کے مطابق سور بیل کی سینگ کے مانند کوئی شے ہے,
और उसके अंदर हजरत जी इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म मिलेगा कि वो भूख माने तो उससे ऐसी दहशत दुनिया में कायम हो जाएगी और ऐसा भूचाल पैदा होगा कि कोई चीज़ अपनी जगह पर कायम नहीं रहेगी, ज़मीन आसमान का कुल निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा। उसी की तफसील अल्लाह ताला ने कुछ इशारात में बयान फरमाई है कि सूरज वो लपेट दिया जाएगा, सितारे गिर पड़ेंगे, पहाड़ चलने लगेंगे। हदीस पाक में आता है कि इंसान बाज़ारों में मशगूल होगा, लोग खरीद रहे होंगे, बेच रहे होंगे, इसमें अचानक ऐसी सूरत हाल पेश आएगी कि सूरज की रोशनी ख़त्म होती आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगी, जैसे बाज़ वक्त बिजली आहिस्ता आहिस्ता रुखसत होकर एकदम अंधेरा हो जाता है। इसी तरीके से लोग अपने कामों में मशगूल होंगे, सारी दुनिया का धंधा चलता रहेगा, सब कारोबार में मसरूफ रहेंगे, दिन धारे अचानक सूरज की रोशनी कम होते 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 वो बुझ जाएगा और फिर दुनिया में अंधेरा छा जाएगा। और लोग अभी इसी परेशानी के अंदर होंगे कि ये क्या हो रहा है, लोग उतने में देखेंगे कि पहाड़ अपनी जगह से टल गए और ज़मीन पर आ गिरे हैं और फिर वो रफ्ता रफ्ता उसके जो चट्टाने हैं, उसके जो पत्थर हैं बड़े बड़े, वो इस कदर बेहैसियत बेवजन हो जाएंगे कि हवाओं के साथ उड़ना शुरू कर देंगे और हर तरफ नज़र आने लगेंगे। इससे इंसान हैरान हो जाएगा। इस हैरानी और परेशानी के आलम में लोगों का हाल ये होगा कि एक दूसरे से बेखबर हो जाएंगे, एक दूसरे की फिक्र छोड़ देंगे। और उस वक्त में 10 माह की गाभन ऊँटनी, अरब में ऊँटों से रगबत थी, मोहब्बत थी, और अरब के लोग उसी पर अपनी ज़िंदगी का मदार रखते थे, उसी पर सवारी करते थे, उसी के दूध पर जीते थे, उसी को बेच करके उसके ज़रिए से अपनी ज़रूरियात पूरी करते थे, उसी का गोश्त खाकर ज़िंदगी गुजारा करते थे। इसलिए अरबों के लिए ऊँटनी का 10 महीने की गाभ हो जाना बहुत बड़ी खुशी का वक्त होता था, इसलिए कि उसके बाद वो जनती ऐसी ऊँटियों की हिफाजत की जाती थी, उन पर मुसलसल नज़र रखी जाती, उन्हें घर में बांध के रखा जाता, उन्हें बग़ैर निगरान के चरने के लिए छोड़ा नहीं जाता था। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो उस वक्त ऐसी दहशत ऐसी फिक्र लोगों पर तारी होगी, सब हैरान परेशान होंगे कि वो 10 महीने की गाभन ऊँटनी जिसको वो कभी तन्हा छोड़ते भी नहीं और उस पर हमेशा नज़र रखे रहते और उसको देखकर खुश होते कि इससे माल हमारा बढ़ने वाला है, उसको भी छोड़ देते कि वो किधर फिर रही है। वह इदल इशार वक्तिलत, किसी को परवाह नहीं होगी कि वो ऊँटनी किधर जा रही है, किधर जाएगी। क़यामत के करीब ज़माने में ऊँटनियों का ऊपर दारोमदार हो या न हो, और क़यामत के करीब ज़माने में अरब के अलावा दूसरे इलाकों में ऊँटनी मौजूद न हो, ऊँटनियों के साथ लोगों की ऐसी रगबत न हो, या आने वाले ज़माने में ख़ुद अरब में भी न हो, जैसे धीरे धीरे ये चीज़ ख़त्म होती जा रही है। लेकिन यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बताने का मंशा सिर्फ ये है कि इंसान अपने बच्चों, अपनी बीवी, अपने माँ बाप, अपने पड़ोसी, अपने अहबाब, अपनी तमाम मनपसंद चीज़ें, अपनी नहायत फिक्र की और नहायत मरगूब अशिया जिनकी जुदाई उसे पसंद नहीं, जिनके नुकसान को वो गवारा नहीं करता, उन सब से बेखबर हो जाएगा और उसे उससे कोई ताल्लुक बाकी नहीं रहेगा। चाहे वो इतना कीमती माल जिससे उसका जी जान लगा हुआ है वो ज़ाया हो जाए, लुट जाए, कहीं चला जाए, उसको इस वक्त कोई ध्यान नहीं रहेगा। ध्यान इस हादसे की तरफ इस कदर मुतवज्जे हो जाएगा कि फिर किसी और मरगूब से मरगूब, महबूब से महबूब, आदमी हो या अशिया, किसी चीज़ की तरफ इंसान का ध्यान बाकी नहीं रहेगा। वह इधर खुश हशीरत, और जिस दिन चरिंद परिंद चौपाए अनाम सब जिंदा किए जाएंगे। हदीस पाक में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेसींग वाली बकरी और सींग वाली बकरी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिंदा फरमाएगा। अगर सींग वाली बकरी ने बेसींग वाली बकरी को दुनिया में सींग मारी थी तो अल्लाह ताला उस दिन दोनों को जिंदा करेगा और बेसींग वाले को सींग वाले कर देगा,
और सींग वाली को बेसींग वाली कर देगा और उससे उसका इंतकाम दिलवाएगा। इस क़िसास के बाद, इस बदले के बाद फिर उनको मट्टी बना दिया जाएगा, इसलिए कि वो जजा व सज़ा के हकदार नहीं हैं। इसलिए उनको जजा व सज़ा तो नहीं दी जाएगी, लेकिन अगर दुनिया में किसी चौपाए ने, किसी परिंदे ने, किसी मखलूक ने भी अपनी जिन्स की दूसरी मखलूक पर जुल्म किया था होगा, तो क़यामत में उनका हश्र होगा और उन्हें उठाकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़िसास के बाद, बदले के बाद, इंसाफ के बाद फिर उनको मट्टी बना देगा, ताकि सब इंसानों को पता चल जाए कि जब ये चौपायों के साथ और बेजुबान जानवरों के साथ अल्लाह ताला ने आज इंसाफ का ये मामला फरमाया है, तो फिर कौन इंसान होगा जो शरीयत का मुकल्लफ था और उसके हिसाब में अल्लाह ताला नज़रअंदाज का मामला फरमाएंगे? नहीं, सबका हिसाब होगा और सबको एक दूसरे का बदला चुकाना पड़ेगा। इसका यकीन बिठाने के लिए अल्लाह ताला बेजुबान मखलूकात को, जो शरीयत की मुकल्लफ भी नहीं थी, अगर दुनिया में उनसे किसी अपने साथी पे जुल्म हुआ था तो क़यामत में उठाकर उनका बदला बराबर किया जाएगा और उसके बाद अल्लाह उनको मट्टी बना देंगे। वह इधर बिहार सुज्जिरत, दरिया जलाए जाएंगे, दहकाए जाएंगे, भड़काए जाएंगे, और इसकी सूरत क्या होगी? जैसे आज के ज़माने में जलजलों के वक्त दरियाओं का भड़कना हमें नज़र आता है और समझ में आता है, अल्लाह ताला उस दिन का, क़यामत का जलजला तो दुनिया के सब जलजलों से सबसे बड़ा जलजला होगा। इसलिए उस वक्त दरिया की जो कैफियत होगी और उससे जो आग उबलेगी और जिस तरह वो भड़केगा, वो उसी दिन सामने आ सकता है। अल्लाह ताला ने उसका एक अंदाज़ा हमारे सामने रखा है। व इज़न नुफूस ज़ुव्विजत, ये छह चीज़ें तो क़यामत के पहले होंगी, यानी हश्र से पहले होंगी क़यामत के कायम होने के सिलसिले में यहाँ पर जो बयान की गई। उसके बाद अल्लाह ताला ने, उसके बाद क्या होगा, तो फरमाया व इज़न नुफूस ज़ुव्विजत, हर जिस्म, जब इंसानों का और जिन्नात का हर जिस्म जब अल्लाह के सामने हाजिर हो जाएगा और वो ज़मीन से बाहर आकर सतह ज़मीन के ऊपर कायम हो जाएगा, तो उनमें उनका जोड़ यानी उनकी रूह डाल दी जाएगी, और रूह डालकर, और जो दुनिया में जैसे जिस्म और जान के मजमुए से ज़िंदगी है, ऐसे ही क़यामत के दिन जिस्म को उसका जोड़ देकर यानी जिस्म और जान को जमा करके उन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़िंदगी बख्श देगा, ज़िंदगी अता फरमा देगा। जब वो ज़िंदा होकर अल्लाह ताला के सामने हाजिर होंगे तो अल्लाह ताला सबसे तो हिसाब लेगा, लेकिन एक वाक़े का ख़ास तौर से तज़किरा फरमाया है। वह इदल मौऊदत सुइलत बेअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, हर वो लड़की जो किसी कसूर के बग़ैर ज़ुल्मन ज़मीन में दबा दी गई, छुपा दी गई, दफन कर दी गई है, कत्ल कर दी गई है, उसे क़यामत के दिन सबसे पहले अल्लाह ताला सवाल फरमाएंगे कि बेअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, ये लड़की ये बच्ची किस जुर्म के इवज़ कत्ल की गई। असल में मक्के के लोग बच्चियों की परवरिश को आर समझते थे, और इसी वजह से जब उनके घर में बच्ची पैदा होती तो बहुत नाखुश होते थे और इतना शर्मिंदा होते थे कि मुंह छुपाते फिरते रहते थे, किसी का सामना नहीं करते थे, और बिलाखिर किसी दिन उस बच्ची को ले जाकर गड़ा खोद कर जिंदा दफन कर दिया करते थे, ताकि उसकी वजह से हमारी बेइज्जती ना हो। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने उनकी ये कैफियत बयान फरमाई है, اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به ايمسكه على هون ام يدسه في التراب। अल्लाह ताला ने फरमाया, उनका हाल ये था जब उनसे घर से इत्तला मिलती कि घर में लड़की पैदा हुई है, बच्ची तवल्लुद हुई है, तो ظل وجهه مسودا, उनका चेहरा सियाह हो गया था और वो बिल्कुल नाखुश हो जाते थे, उनके दिल को इतनी कुदूरत होती थी कि उनके चेहरे पर भी उसके असरात नागवारी के जाहिर होने लगते थे। वह हुआ कजीम, और वो गुस्से में बेकाबू हो जाता था, उसको इतना गुस्सा आता था कि लड़की क्यों पैदा हुई मेरे घर के अंदर, लेकिन क्या कर सकता। यतवारा मिनल कौम मिन सूइ मा बुशिरा बिह, इस खुशखबरी की
नागवारी की वजह से कौम से छुपता फिरता था, घर में से नहीं निकलता था और लोगों के सामने नहीं आता था और छुपता फिरता रहा और यूं सोचता रहता था, अयुम सिकुहू अला हूनी अब यदुस्सुहू फितुराब, क्या यूं ही जिल्लत से इसको पालता रहूं या फिर ये कि इसको ले जाकर मट्टी में दबा दूं और ख़त्म कर दूं, ये सोचता। अब बिलाखिर इस नतीजे पर पहुँचता कि बेटी पालने की और बेटी पैदा होने की जिल्लत से बेहतर तो ये है कि इसको ले जाकर जिंदा दरगोर कर दूँ। चुनाचे वो कहीं गड़ा खोदता सहराओं में और उस बच्ची को उसके अंदर रखता और उसके रोने चीखने चिल्लाने की कोई परवाह किए बगैर उस पर मट्टी डालकर उसको उसमें दबा देता और वो जिंदा ही उसके अंदर दफन होकर ख़त्म हो जाती और मर जाती। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इन सब बच्चियों से उस दिन अल्लाह ताला पूछेगा, क्या कसूर था तुम्हारा जो तुम्हें जिंदा दरगोर कर दिया गया, क्या गलती थी जिसकी वजह से जीने का हक छीन लिया गया, क्यों तुम्हारे साथ ऐसा मामला किया गया, क्यों तुम्हारी पैदाइश को जिल्लत और रुसवाई का सबक समझा गया। तो जाहिर है कि उनका तो कोई कसूर नहीं है, लेकिन मुफस्सिरीन फरमाते हैं अल्लाह ताला का मजलूम से ये सवाल करना जालिमों को चौकन्ना करने के वास्ते है, जिन लोगों ने उन्हें जिंदा दरगोर किया था वो भी सुन लें कि जब अल्लाह इनसे पूछ रहा है तो तुमसे बदरजे ओला पूछा जाने वाला है कि तुमने ये अमल क्यों किया था, अल्लाह के सामने जवाबदेह होना पड़ेगा या फिर उसकी सजा भुगतनी पड़ेगी। वइज़ अस-सुहुफ़ नुशिरत, और उस वक्त में सहीफे फैला दिए जाएंगे, सहीफे यानी आमाल नामे जिसमें बंदों के आमाल लिखे जा रहे हैं वो सब उनके सामने फैला दिए जाएंगे। जो नेक लोग होंगे उनके सीधे हाथ में आमाल नामे आ जाएंगे, जो बुरे होंगे उनके बुरे हाथ बाएं हाथ में आ जाएंगे, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने आगे सूरतुल इंशिकाक में फरमाया है। वइज़ अस्समाउ कुशितत, और उस वक्त आसमान का छिलका उतार दिया जाएगा, छील दिया जाएगा, यानी आसमान ही ख़त्म कर दिया जाएगा। वइज़ अल-जहीम सुअरत, और उस दिन जहन्नम दहकाई जाएगी, यानी जहन्नम तो अल्लाह ने पैदा कर दी है, दुनिया के पैदा होने से पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा कर दी है और वो उस वक्त से दहकाई जा रही है जब से पैदा कर दी गई है, और उसके अंदर चट्टानें पहाड़ों को डालकर उन पहाड़ों से उसको दहकाया जा रहा है। हदीस पाक में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक ज़ोरदार धमाके की आवाज़ आई जिससे सब सहाबा चौकन्ना और हैरान हो गए। तो आपने सहाबा से पूछा, जानते हो ये धमाका कैसा है? उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह हमें कुछ खबर नहीं कि क्या हुआ। आपने फरमाया कि जहन्नम में एक पत्थर डाला गया था जो 70,000 बरस के बाद उसकी तह में गिरा है, ये उसकी आवाज़ है। तो इतना इतनी बड़ी जहन्नम, इतनी गहरी जहन्नम जिसके अंदर आग के पहाड़ होंगे, आग की दीवारें होंगी, आग का फर्श होगा, आग का छत होगा, और वो यके बाद दीगरे जैसे नाश्तेदान टिफिन बॉक्स होते हैं एक के ऊपर एक, इस तरह 7 तबकों के अंदर होगी, और उसके अंदर अपने अपने जराइम के हिसाब से एक एक तबके में लोग डाले जाएंगे और मुनाफिकीन सबसे निचले तबके के अंदर डाले जाएंगे। वो जहन्नम शुरू से दहकाई जा रही है, हजारों लाखों बरस से उसको तेज तर किया जा रहा है और जन्नत को भी सजाया जा रहा है और संवारा जा रहा है, लेकिन जिस दिन अल्लाह ताला हश्र फरमाएगा उस दिन जहन्नम को और ज़्यादा दहका कर मुजरिमों के सामने पेश कर दिया जाएगा और जन्नत को और ज़्यादा संवार कर नेकोकारों और फरमाबरदारों के सामने कर दिया जाएगा। वइज़ अल-जहीम सुअरत वइज़ अल-जन्नत उज़लिफत, उस वक्त अल्लाह फरमा रहे होगा क्या, अलिमत नफ्सुम्मा अहज़रत, हर आदमी जान लेगा उसने क्या आगे भेजा है, उसने क्या कमाई की है, उसका क्या हिस्सा है आखिरत में, हर आदमी को समझ में आ जाएगा। ये क़यामत से पहले के कुछ हाल और क़यामत कायम हो जाने के बाद का कुछ हाल अल्लाह ने बयान फरमाया। हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक वक्त ऐसा आएगा महशर में तुम में से हर एक से अल्लाह ताला गुफ्तगू फरमाएगा, सयुकल्लिमुहुल्लाह, हर हर शख्स से अल्लाह ताला बराह रास्त गुफ्तगू फरमाएगा, मा बैनहू व बैनहू, तर्जुमान, दोनों के दरमियान में कोई तर्जमान नहीं होगा। अल्लाह का सवाल लेकर बंदे से पूछकर, बंदे का सवाल लेकर अल्लाह को जवाब देने वाला ऐसा कोई भी नहीं होगा।
براہ راست اللہ تعالیٰ تم سے بات کرے گا اور براہ راست اللہ تعالیٰ تم سے سوالات فرمائے گا. اس وقت بندہ اپنے داہنے دیکھے گا تو اعمال نامہ رکھا ہوا رہے گا, اپنے بائیں دیکھے گا تو اعمال نامہ رکھا رہے گا, اپنے سامنے دیکھے گا تو جہنم کو دہکتا ہوا دیکھے گا, اور اس حال میں اللہ تعالیٰ اس سے اس کی زندگی کا مواخذہ فرمائیں گے, اچھے کا برے کا, ظلم کا انصاف کا, اور گناہوں کا اور نیکیوں کا, سب کا اللہ تعالیٰ اس وقت میں مواخذہ فرمائیں گے. تو یہ دن بہرحال آنے والا ہے اور ہر بندے کو چاہے وہ مومن ہو یا کافر اس کا سامنا کرنا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر قسم کھائی, وہ قسم کھا کر فرمایا فلا اقسم بالخنس الجوار الکنس. اللہ تعالیٰ قسم کھاتا ہے اس وقت کی جب سورج اپنی جگہ سے پلٹ جائے گا اور ادھر سے ادھر ہونے لگے گا اور رات پیچھے کی طرف ہٹنے لگے گی اور صبح آگے بڑھنے لگے گی, اس وقت کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی. اور یہ روزانہ ہوتا رہتا ہے, یہ کائنات میں روزانہ ہوتا رہتا ہے, لیکن یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی علامت ہیں. اللہ تعالیٰ کی چونکہ عظیم قدرت کی یہ نشانیاں ہیں اس لیے اللہ پاک نے اس کی قسم کھائی ہے. اللہ تعالیٰ کو, اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی ضابطہ قاعدہ نہیں ہوتا, اور سب شریعت بندوں کے واسطے ہے, اللہ کے واسطے نہیں ہے. بندوں کو غیر اللہ کی قسم کھانا جائز نہیں, اور اللہ تعالیٰ اپنے علاوہ کسی کی بھی قسم کھا سکتا ہے. عموماً اللہ نے قرآن کریم کے اندر زیادہ تر کائنات میں ہمیں نظر آنے والی چیزوں کی قسم کھائی ہے, آسمانوں کی, زمین کی, پہاڑوں کی, دریاؤں کی, ہواؤں کی, فرشتوں کی, اور اسی طریقے سے سورج کی, چاند کی, ستاروں کی اللہ پاک نے قسم کھائی. دن کی, رات کی, دن کے گھٹنے کی اور دن کے بڑھنے کی, رات کے گھٹنے کی, رات کے بڑھنے کی, یہ سب چیزیں قدرت کی نشانیاں ہر انسان کے سامنے ہیں, اور وہ انسان پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ اس کو سمجھ سکتا ہے اور اس سے وہ اپنے اللہ تک پہنچ سکتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کی قسم کھائی اور اس کے بعد فرمایا کہ یہ جو فرشتہ تمہارے نبی کے پاس پیغام لے کے آتا ہے وہ اس کے ذریعے سے جبرائیل ہیں. انہو لقول رسول کریم, یہ قرآن جو ہے جو تمہارے سامنے سناتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ایک معزز قاصد کا لایا ہوا قول ہے, یعنی قول تو اللہ کا ہے لیکن ان کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے بھیجایا. ذی قوت, وہ بڑی طاقت والے ہیں, عند ذی العرش مکین, پروردگار کے عرش, عرش والے مالک کے پاس عزت رکھتے ہیں, مطاعن, آسمانوں میں سب کے فرما سب کے مطاع یعنی امیر ہیں, سب ان کی اطاعت کرتے ہیں, ان کی فرما برداری کرتے ہیں. سم امین, پھر وہ بڑے امانت دار بھی ہیں. یہ حضرت جبرائیل کی اللہ تبارک و تعالیٰ شارح نے صفات بیان فرمائی, اور ان صفات سے حضرت جبرائیل کا تقدس اور احترام ظاہر فرمایا کہ قرآن کو منتقل کرنے والا ایسا نظام نہیں ہے جس میں شک شبہ کیا جائے. ایک ایسا مقدس فرشتہ جو اللہ کے نزدیک معزز ہے, جسے اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے, اور وہ بڑی طاقت والا ہے, وہ عرش رب کے, عرش کے مالک کے قریب رہتے ہیں, آسمانوں پر ان کی اطاعت کی جاتی ہے, وہ بڑے امانتدار اور دیانتدار ہیں. ایسے فرشتے کو اللہ نے واسطہ بنایا ہے جس میں شک شبہ نہیں کیا جا سکتا. پوری حفاظت, پوری دیانت سے قرآن اللہ سے چل کر کے اس معزز فرشتے کے ذریعے سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر اتارا گیا. فرمایا تم لوگ سمجھتے ہو کہ یہ مجنو ہیں, اس لیے مجنو کی بڑ ہے کہ وہ جو چاہے کہتے رہتے ہیں, نعوذ باللہ بکتے رہتے ہیں. تم لوگ الزام لگاتے ہو کہ یہ شاعر ہیں, شاعری کرتے ہیں. تم لوگ الزام لگاتے ہو کہ یہ کاہن ہیں, نجومیوں سے اور شیاطین سے بہت سی خبریں لے کر ہم کو سناتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے. تو تم کو ہم نظام بتا رہے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے, ہمارے نبی نے گڑھا نہیں ہے. ہمارا کلام ایسا معزز فرشتہ ہم سے سن کر ان کو پہنچاتا ہے. وما صاحبکم بمجنون, یہ جو تمہارے ساتھی, تمہارے نبی اور پیغمبر ہیں,
ये मजनू नहीं है तुम्हारे कहने के मुताबिक, बल्कि ये तो निहायत जीरक हैं, निहायत बाएतमाद हैं, निहायत समझदार, निहायत शरीफ हैं। वलकद रआहु बिलउफुकिल मुबीन, इस नबी ने जिब्राइल को उफुक में, आफाक में बिल्कुल खुले तौर पर देखा है। यानी जिब्राइल जब आपके पास आते थे तो मुआनसत के खातिर किसी सहाबी की शक्ल बनाकर आते थे, अक्सर दिहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हु की शक्ल में आते थे, क्योंकि वो निहायत मौतदिलुल आज़ा और निहायत हसीन व खूबसूरत थे। जिब्राइल उनकी शक्ल में आकर आपसे मुलाकात किया करते थे। लेकिन दो वक्त अल्लाह ताला ने हमारे नबी को, जिब्राइल को अपनी असली कैफियत में दिखाया, ताकि आपको यकीन मुतज़लज़ल न होने पाए, यकीन मजबूत हो जाए, और इसीलिए अल्लाह ने उनकी असली हालत में मुलाकात कराई। एक दफ़े हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उनको ज़मीन आसमान के दरमियान में मुअल्लक़ देखा, इस हाल में कि उनके 600 बाजू थे। और एक दफ़े हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज में अर्श आज़म से पहले सिदरतुल मुंतहा पर हज़रत जिब्राइल को उनकी अपने असली कद्दोकामत में, उनकी अपनी असली शक्ल में देखा, ताकि हुज़ूर अलैहिस्सलाम को जिब्राइल की हकीकत भी मालूम हो जाए और आपके कल्ब में भी उन पर एतमाद कामिल हो जाए। وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِظَنِينٍ, ये जो बातें हैं ये अटकल पच्चू की बातें नहीं हैं। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदाजे पे तीर नहीं मारते हैं, बल्कि इस तरह उन पर कुरान उतरता है। وَمَا هُوَ بِقَوْلِ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, और तुम्हारे बकौल ये किसी शैतान की बात नहीं है, ये किसी काहिन की बात नहीं है। मक्का के लोग कहते थे कि पैगंबर रसूल रसूल इनके पास कोई नहीं आता, फरिश्ता कोई नहीं आता, और ये कोई कलाम इलाही नहीं है। असल में बात यह है कि यमामा में एक रहमान नामी जिन रहता है, वो जिन इनको ये सब पहुंचाता है, और वो इस जिन से लेकर के हमको सुनाते हैं। तो फरमाया, मा हुआ बेकौली शैतान रजीम, ये किसी शैतान मरदूद व मलऊन का कलाम नहीं है, ये अल्लाह का कलाम है जो रूहुल कुद्स के जरिए से उतारा गया है। फ़ऐन तज़हबून, तो ए मक्का वालो और ए इनकार करने वालो, तुम किधर चले जा रहे हो, और क्या तुम अपने लिए मौकिफ इख्तियार कर रहे हो, तुम्हारे लिए वो बेहतर मौकिफ नहीं है। इन हुआ इल्ला ज़िक्रुल लिलआलमीन, यह कुरान तो सारे आलम वालों के लिए नसीहत नामा है, हिदायत नामा है, इसी से गुमराही से बचते हैं, इसी से आखिरत की नजात है, इसी से कामयाबी है। लिमन शाअ मिनकुम अन यस्तकीम, पस अब तुम में से जिसको जिसका जी चाहे वो सीधे रस्ते पर आ जाए। हमने तो दो टोक तौर पर सब बात साफ कर दी, सारे वसाविस दूर कर दिए, शुकूक शबहात खत्म कर दिए, हकायक नाजिल फरमा दिए, अब तुम में से जो चाहे वो सीधे रस्ते के ऊपर आ जाए। तो अबू जहल कहने लगा, अच्छा जब ऐसी बात है तो हम चाहेंगे तो आएंगे सीधे रस्ते पर, और हम नहीं चाहेंगे तो नहीं आएंगे, वो तो हमारे ऊपर छोड़ दिया गया है। तो अल्लाह तबारक व तआला शानहु ने आखिरी आयत उतारी, वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन, तुम्हारा चाहना भी रब्बुल आलमीन के चाहने के मातहत है, तुम्हारी बदनसीबी होगी अगर तुम नहीं चाहोगे तो रब्बुल आलमीन तुमको चाहने भी नहीं देगा, और रब्बुल आलमीन के ताबे तुम हो, तुम्हारे हाथ में तुम्हारी मशीयत नहीं, तुम्हारा चाहना अल्लाह ने तुम्हें एक हद तक इख्तियार दिया है, लेकिन तुम्हारा चाहना भी तुम्हारी मशीयत मशीयत ईजदी के मातहत है। तुम कहाँ आज़ादी की ये बात कह रहे हो, हम चाहेंगे तो मानेंगे, हम नहीं चाहेंगे तो नहीं मानेंगे, ये बात तुम्हारी सही नहीं, ये हद धर्मी और ज़िद है। सुभान अल्लाह, ये बंदों के मालिक हैं, ज़मीन आसमान के खालिक हैं, तमाम कुदरतों के ऊपर पैदा करने वाले, उस पर कुदरत रखने वाले हैं। अल्लाह तबारक व तआला शानहु ऐसी गुस्ताखियों पर, इन गुस्ताखों की ज़बानें खींच लेते और इनको गूंग बना देते तो अल्लाह को कुछ करना भी तो ना पड़ता, सिर्फ उसके इरादे से उसके गुस्ताखों के और उसकी शान में जुरत करने वालों को इबरतनाक सजाएं मिल जाती। लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है, मैं चाहूँ तो कायनात में कोई बच नहीं सकता, मगर मैं रब हूँ और चाहता हूँ कि तुम्हें मोहलत दूँ, मौका दूँ, आखिर मेरे बंदे हो तो कहीं अब इतनी गुस्ताखियों के बावजूद तौबा के लिए तैयार हो, तो मैं ईमान कबूल करने के लिए और जहन्नम से नजात देने के लिए तैयार हूँ। क्यों? इस वास्ते के
औलाद नादानी से कुछ भी कह सकती है, लेकिन माँ बाप मेहरबानी की वजह से सहने पर मजबूर होते हैं, बर्दाश्त करने पर मजबूर होते हैं। ये मजबूरी इंसानों को तो है, अल्लाह ताला की कोई मजबूरी नहीं, लेकिन उसने अपना शिवा यह बनाया है कि बंदों की पकड़ में जल्दी न फरमाए, बल्कि उनको मोहलत दे, मौका दे। लेकिन जब वो खींचता है डोरी, तो फिर उस वक्त में कोई उनको बचा नहीं सकता और कोई उनकी हिफाजत नहीं कर सकता। अल्लाह ताला अपने फजल व करम से अल्लाह ताला की इन एहसानात को और ऐसी मेहरबान कलाम को, ऐसे मुशफ़िक़ाना नसीहतों को इबरत से हासिल करने, दिल में बिठाने, कदर करने, कुरान करीम और नबी करीम दोनों की कदर करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक नसीब फरमाए, और उनकी दावत को कबूल करके उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने और अच्छी हालत में अल्लाह के हुजूर हाजिर होने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना सुभानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।